भाई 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 देख मैं आईफोन लिया। दिखो यार बताओ इसका कैमरा कैसा है यार? भाई इसकी जूमिंग खतरनाक है यार। क्या चेक बात कर रहा है यार? भाई तेरे पास भी तो आईफोन है, एक्स है। और मेरा पर्स कहाँ गया? क्या बात कर रहा है यार? देख चेक कर। नहीं है यार। भाई तू घर भूल गया होगा शायद। हाँ यार, शायद मैं घर पे भूल गया यार पर्स। अरे भाई इसकी जूमिंग देखते हैं, तुम आजा खड़ा हो भाई। चलो देख लेते हैं भाई, जाना भाई और पोज दे अच्छा ऊपर का रात। आजा भाई, मस्त है ना।